हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज की इस वीडियो में मैं अनबॉक्सिंग एंड डिटेल शेयर करने जा रहा हूँ उषा कंपनी के 10 लीटर स्टोरेज वाटर हीटर का, जिसे हम गीज़र भी कहते हैं। और इस वाटर हीटर का मॉडल है एक्वा स्वर्ल और इसकी कैपेसिटी है 10 लीटर्स की। सेम मॉडल की 3 वेरिएंट्स आती है, 10 लीटर्स, 15 लीटर्स एंड 25 लीटर्स। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली सब्सक्राइब टू माय चैनल, लाइक एंड शेयर दिस वीडियो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और जानते हैं एक नए इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट के बारे में। सबसे पहले देख लेते हैं इसके बॉक्स पे प्रोवाइड की गई डिटेल्स को। और यहाँ पे आप इसकी कुछ डिटेल्स देख सकते हैं। फास्टर एंड साइलेंट हीटिंग प्रोवाइड करती है ये गीज़र। और इसके इनर टैंक पर ग्लास लाइन की कोटिंग दी गई है लॉन्गर लाइफ के लिए। 5 सेफ्टी फीचर्स भी प्रोवाइड किए गए हैं। इसके साथ मिलता है हमें फ्री इंस्टॉलेशन किट एंड इंस्टॉलेशन भी उषा कंपनी के द्वारा प्रोवाइड की जाती है। और इस गीज़र पे हमें मिलती है 8 इयर्स वारंटी ऑन टैंक। हीटिंग एलिमेंट पे प्रोवाइड की गई है 3 इयर्स की वारंटी एंड इस प्रोडक्ट पे प्रोवाइड की गई है 2 इयर्स की वारंटी। ये प्रोडक्ट 2 कलर में अवेलेबल है, वाइट एंड ग्रे, एंड अदर कलर इज़ आइवरी वाइट। और आज मैं आइवरी वाइट कलर का अनबॉक्स कर रहा हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हैं स्पेसिफिकेशंस प्रोवाइड की गई है। गीज़र को चलाने के लिए ज़रूरत पड़ती है 230 वोल्ट्स की और ये 2000 वाट्स का यूनिट कंज्यूम करती है। इसकी डायमेंशंस भी यहाँ पे दी गई है। इसकी नेट वेट है 10.3 kg की एंड इसकी MRP है 9695 रुपीज़। और इसकी रिटेल प्राइस वैरी करती है डिपेंडिंग ऑन रिटेलर्स स्कीम। मैं बेस्ट प्राइस का बाय लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा और आप इस प्रोडक्ट को ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। आइए क्विकली करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग एंड देखते हैं इस प्रोडक्ट को क्लोजली और साथ में देखते हैं कि क्या क्या एक्सेसरीज प्रोवाइड की गई है। अनबॉक्सिंग कंप्लीट हो चुकी है और ये है उषा का 10 लीटर स्वर्ल वाटर हीटर का फर्स्ट इम्प्रेशन। और ये इस प्रोडक्ट की यूज़र मैनुअल एंड वारंटी पेपर। ये 3 कैपेसिटी में अवेलेबल है, 10 लीटर, 15 लीटर एंड 25 लीटर्स। और मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि इस प्रोडक्ट को यूज़ करने से पहले आप इस मैनुअल को अच्छी तरह से पढ़ लें, इस गीज़र की सारे डिटेल्स को जानने के लिए। और वारंटी पेपर पे आप जिस भी डीलर से इसे परचेज़ करें कंप्लीट डिटेल्स को फिल करवा लें। ये हेल्प करेगी प्रोडक्ट की होम सर्विस वारंटी को स्मूथली कवर करने में। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इंस्टॉलेशन किट प्रोवाइड की गई है जिसे थर्मोकोल के साथ पैक किया गया है। और इसके बॉक्स में ही सारी पैकिंग हो चुकी है। और ये है वाल्व जो सेफ्टी के लिए प्रोवाइड किया गया है, जिसे इंस्टॉलेशन के टाइम पे कंपनी वाले फिक्स कर देंगे। दो कनेक्शन पाइप्स प्रोवाइड की गई है इनलेट एंड आउटलेट के लिए। और ये है उषा कंपनी का एक्वा स्वर्ल वाटर हीटर। और यहाँ पे आप देख सकते हैं उषा कंपनी की ब्रांडिंग प्रोवाइड की गई है और उसके नीचे एक्वा स्वर्ल इसका मॉडल प्रोवाइड किया गया है। सामने में हमें 2 इंडिकेटर दिखती है पावर एंड हीटिंग के लिए। जब आप इसे ऑन करेंगे तो पावर इंडिकेटर ऑन हो जाएगी और जब आप इस नॉब को मूव करेंगे तो हीटिंग स्टार्ट हो जाएगी। और यहाँ पे आप इसकी स्टार रेटिंग देख सकते हैं। ये 5 स्टार वाटर हीटर है। नीचे कुछ कॉशन प्रोवाइड की गई है। मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि इसे ज़रूर फॉलो करें। ये हेल्प करेगी आपको इस हीटर को अच्छी तरह से मेंटेन रखने में। और ये इस गीज़र का बैक साइड वॉल माउंट करने में ये स्लॉट हेल्प करती है। एक अच्छी क्वालिटी की पावर प्लग प्रोवाइड की गई है जिसकी लेंथ बड़ी है।
ये इस वाटर गीज़र की बॉटम साइड, और यहाँ पे आप देख सकते हैं इस गीज़र की डिटेल्स प्रोवाइड की गई और साथ में दो कनेक्शन पॉइंट देख सकते हैं इनलेट एंड आउटलेट के लिए। कोल्ड वाटर इनलेट में कनेक्ट होगी एंड हॉट वाटर आउटलेट से फ्लो करेगी। फ्रेंड्स, ये थी उषा कंपनी की 10 लीटर्स एक्वा सॉर्ल वाटर गीज़र की अनबॉक्सिंग एंड डिटेल्स की वीडियो। और आई होप कि वीडियो को पसंद आई होगी और जानकारी मिली होगी एक नए वाटर हीटर के मॉडल के बारे में। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। किसी भी क्लैरिफिकेशन के लिए आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा उस कमेंट के ऊपर जल्द से जल्द रिप्लाई करूँ। सो थैंक यू सो मच गाइज फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, थैंक यू सो मच।